نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء والله وما الله بغافل عما تعملون حضرات محترم گزشتہ آیات میں اللہ نے بیت اللہ رب عظمت اور عزت کے متعلق فرمایا تھا کہ ان اول بیت وضع للناس اللہ نے سب سے پہلا گھر جو اپنی عبادت کے لیے وضع کیا تھا للذی ببکہ مبارک وہ بکے کے اندر اور انتہائی بابرکت ہے فیہ آیات بینات اس میں بہت سی اللہ کی نشانیاں ہیں فیہ آیات بینات مقام ابراہیم بہت بڑی ایک نشانی مقام ابراہیم ہے پھر اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا جو بھی شخص استطاعت رکھتا ہے اللہ نے اس پہ اس گھر کے حج کو فرض کیا ہے اور جو شخص اس گھر کے حج کا انکار کرے گا فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ تو پھر اللہ بے پرواہ ہے اسے کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہے وہ دونوں جہانوں میں اس جہان میں ہو یا اس جہان تو اس کے بعد اللہ اپنی بات کا رخ ایک ایسی بات کی طرف موڑتے ہیں کہ جس میں ہمیں بھی آج بہت سوچنے کی ضرورت ہے مسلمان بڑی تیزی کے ساتھ اہل کفر کی اطاعت میں آگے سے آگے بڑھ رہے ہیں حتیٰ کہ دنیا میں ایک مملکت توحید سعودی عرب تھی جہاں پہ ان کی نقل نہیں کی جاتی تھی لیکن بدقسمتی کے چند سالوں سے وہاں بھی یہ سلسلہ شروع ہو چکا کہ وہ بھی کفار کی نقل میں بڑی تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں اور یہ بات یاد رکھیں کہ کفار کی سب سے بڑی دلی خواہش یہ ہے کہ جو بھی لوگ ایماندار ہیں اللہ کو رب مانتے ہیں یا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی مانتے ہیں ان کو ان کے دین کے مطابق نہ چلنے دیا جائے جس طرح ممکن ہے ان سے ان کا دین چھین لیا جائے اور آپ دیکھ لیں کہ ملک ہمارا قانون بھی ہمارا ہونا چاہیے اسلام کے مطابق ہم زندگی بسر کر سکیں لیکن دنیا کی اقوام میں انہوں نے ایک ادارہ بنایا جسے اقوام متحدہ کہتے ہیں اور اس کی ساری تگ و دو اور ساری کوشش یہ ہے کہ کسی جگہ بھی اسلامی قانون نافذ نہ ہو سکے افغانستان کے ساتھ کیا لڑائی تھی کہ وہاں لوگ اسلامی نظام کے نفاذ کرنا چاہتے تھے اور وہ نہیں کرنے دے رہے جمہوریت کے نام پہ ایسا کفر دیا گیا ہے الاعیاذ باللہ اور پھر دیکھیں کہ الجزائر کے اندر جب دیندار لوگوں کی حکومت بنی 90% ووٹ لے کے انہوں نے حکومت بنائی جب وہ اسلام نافذ کرنے لگے تو فوج کو مداخلت کروا کے لوگوں کو کرش کر دیا گیا کہ کسی بھی طرح دنیا کے کسی خطے میں اسلام کا نفاذ نہ ہو سکے تاکہ لوگ کہیں اسلام کے ثمرات نہ دیکھ لیں اب دیکھیں بظاہر یہ بات بڑی عجیب سی معلوم ہوتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی حکومت کے اندر کسی مملکت کے اندر صرف ایک
इस्लामी हद को नाफिज कर दिया जाए, सिर्फ एक। वैसे तो इस्लाम पूरी जिंदगी के मामले में मुहीत है, सिर्फ एक मामले में इस्लाम की हद को नाफिज कर दिया जाए, 40 दिन तक अल्लाह रहमत की बारिशें बरसाता रहे, तो वो एक दिन, एक जो है जो इस्लामी हद नाफिज होती है, उसकी बरकतें उन 40 दिन की बारिशों से ज्यादा होंगी। आज हमारे मुल्कत में, हमारे मुल्कों से बरकतें इसलिए उठ गई कि हमें मालूम होने के बावजूद कि कुरान हक है, मालूम होने के बावजूद कि रसूलुल्लाह सच्चे हैं, उन पे नाजल होने वाला दीन सच्चा है, लेकिन ना मिन हैसु ज़ात अब अपनी जात पे नाफज करने के लिए तैयार है, ना अपने मुआशरे में। और हुकूमतों का तो दिल ही नहीं चाहता कि इस्लामी निजाम आए, तो इस्लाम तो अपने हुक्मरानों को भी पाबंद करता है, उन्हें एक दायरे के अंदर रखता है। और याद रखिए, ये दुनिया में जितनी अफरा तफरी है, इसका सबब यह है कि हम अल्लाह के कानून को अप्लाई नहीं कर रहे। और कौन है जो ये सब कुछ करवा रही है? वो अहले किताब है, वो ईसाई है या यहूदी है? आज कई बंदों के, लोगों के पेट में बड़े मरोड़ उठते हैं, जी वो भी तो अल्लाह का दीन है, वो भी तो जो है इल्हामी किताब रखते हैं, हमें उनके मुतालिक बुग़्ज़ नहीं रखना चाहिए। हमें नहीं रखना चाहिए, अल्लाह कुरान में कहता है उनके दिल तो बुग़्ज़ से भरे हुए, वो तो किसी सूरत नहीं चाहते कि कोई भी शख्स इनफिरादी हैसियत में भी इस्लाम के मुताबिक जिंदगी बसर कर सके। तो यहां इन दोनों आयात में अल्लाह फरमाते हैं, कुल या अहले किताब, पहली बात तो उन्हें ये कहा जा रहा है, ए अहले किताब, लिमा तकफुरून बि आयातिल्लाह, तुम अल्लाह की आयतों का क्यों कुफर करते हैं? वल्लाहु शहीद, जबकि अल्लाह इस बात का शाहिद है, गवाह है, अला मा तअमलून, जो भी तुम अमल करते हो। यानी अल्लाह की ये नहीं कि यहूदी कुरान को किताब हक नहीं मानते, मानते हैं। अगर ना मानते होते तो देखें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पेशीन गोई की, आपने फरमाया एक वक्त आएगा कि यहूदी ये एक जगह बैतुल मुकद्दस के इर्द गिर्द इकट्ठी हो जाए, और वो हो गई। और फिर ये एक मुल्हमतुल कुबरा, एक आलमी जंग होगी, उसमें फिर पत्थर बोल के कहेंगे, दरख्त बोल के कहेंगे, हर चीज बोलेगी कि मेरे पीछे यहूदी छपा है, इसे मार दो। सिर्फ एक गरकत का दरख्त है जो यहूदियों को बना देगा। अब देखिए, हालांकि इस खित्ते के अंदर सबसे ज्यादा जैतून था, वो जैतून के पौधों को काट रहे हैं और गरकत के दरख्त इतने लगा रहे हैं कि शायद इससे हमारी बचत हो जाए, लेकिन जो अल्लाह ने फैसला किया है वो टल नहीं सकता। अगर दरख्त बना लिए तो पत्थर बोलेंगे, जमीन बोलेगी कि यहां छुपा हुआ है यहूदी, से मार। अगर उन्हें यकीन ना हो तो ये सब कुछ क्यों करें? शायद हम बहसियत मुसलमान इन बातों पे इतना यकीन नहीं रखते जितना ईसाई और यहूदी जो है अल्लाह और उसके रसूल की बातों पे यकीन रखते हैं कि ये सच है, लेकिन जिद और इनाद की वजह से कबूल नहीं करते। अब पीछे जो नजरान के ईसाई आए थे, उनके मुतालिक 83 आयात आपके सामने वो पढ़ी सुनाई, उनमें जो तशरीहात थी वो बयान की, क्या था, कौन सी दलील थी जो अल्लाह ने नहीं दी? दलील का जवाब कोई नहीं, सिर्फ दिल के अंदर जो बुग़्ज़ और इनाद है उसकी वजह से उन्होंने मुखालफत कर दी। और यहां भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कह रहे हैं, कुल, ए मेरे नबी फरमा दीजिए, या अहले किताब, अहले किताब, लिमा तकफुरून बि आयातिल्लाह, तुम अल्लाह की आयात का इनकार क्यों करते हैं? एक अइमा मुफस्सिरीन इसका माना यह भी करते हैं
तौरात और इंजील के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक इशारात मौजूद आज भी मौजूद है। यानी सारी तहरीफात के करने के बावजूद नबी करीम की बिशारतें मौजूद हैं। नाम लिया गया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि ये नबी आने वाले हैं, लेकिन नहीं माना। और ये भी आप सूरत बकरा में पढ़ आए हैं कि अल्लाह फरमाते हैं ये मेरे नबी को इस तरह पहचानते हैं जिस तरह बाप बेटे को पहचानता है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं इन्हें, कुल ए मेरे नबी इन्हें फरमा दीजिए, या अहलुल किताब अहले किताब लिमा तकफुरूना बिआयातिल्लाह, तुम मेरी आयात का इनकार क्यों करते हो, वल्लाहु शहीदुन और अल्लाह गवाह है इस बात पे, अला मा तअमलून जो भी तुम अमल कर रहे हो। फिर फरमाते हैं कुल या अहलुल किताब इन्हें कह दीजिए अहले किताब लिमा तसुद्दूना अन सबीलिल्लाह, तुम अल्लाह के रास्ते पे चलने से लोगों को क्यों रोकते हो, तुम्हें क्या तकलीफ है। इन्हें तकलीफ ये है कि अगर मुसलमान इस्लामी निजाम को अपना लेंगे तो अल्लाह इसके लिए बरकतों के दरवाजे खोल देंगे, हमारी मोहताजी खत्म हो जाएगी। आज हम इस्लाम से दूरी की वजह से उनके मोहताज हैं, उनके पाबंद हैं, जबकि जब भी मुसलमान अपने वापस दीन पे पलटेंगे तो उस वक्त मुसलमानों का उरूज होगा और इनकी जिल्लत होगी। ये बकवास करते हैं कि मईशत की तंगी है, फला है फला है, अहले मक्का से ज्यादा कौन लोग भूख में मुबतला थे। नबी करीम के घर में एक एक महीना तक चूल्हा नहीं जलता था। मईशत कोई हैसियत नहीं रखती, असल हैसियत यह है कि इंसान अल्लाह के दीन पे चलता है या नहीं चलता। जब इंसान अल्लाह के दीन पे, और याद रखें मुसलमान कभी भी ताकत के बलबोते पर कामयाब नहीं होते, अगर उन्हें कामयाबी मिलती है तो अल्लाह की मदद की वजह से होती है। अल्लाह ने कुरान करीम में फरमाया जब मुसलमानों के दिल में ये आ गया कि आज जब हम थोड़े थे तो हम लोगों को शिकस्त दे देते थे, आज तो हुनैन के दिन बहुत ज्यादा है, अब हमें कौन शिकस्त देगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया लकद नसरकुमुल्लाहु फी मबातिन कसीर, अल्लाह वो जात पाक है जिसने बहुत से वतनों में तुम्हें फतह दी, तुम्हारी मदद की। वयौम हुनैन, हुनैन के दिन क्या हुआ, इस अजबतकुम कसरतकुम, तुम्हें अपने ज्यादा होने पे नाज आ गया कि हम बहुत ज्यादा हैं, आज हमें हमें कौन शिकस्त देगा। फलम तो बुनियन शैया, तुम्हें ये ज्यादा होना किसी काम ना है। मसाकत अलैकुम अल-अर्द बिमा रहमत, जमीन अपनी वसातों के बावजूद तुम पे तंग हो गई, यानी सारे भाग गए। वो पहाड़ों पे चढ़ के उन्होंने जब तीर मारे तो सब लोग भाग गए, नबी करीम और चंद साथी रह गए। आपने उस वक्त ये कहा अनन नबी उला कज़िब अन इब्न अब्दुल मुत्तलिब, मैं अल्लाह का नबी हूं, झूठा नहीं हूं, और मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूं, भागूंगा नहीं आज। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं इस अजबतकुम कसरतकुम फलम तुगनि अन्कुम शैया वसाकत अलैकुम अल-अर्द बिमा रहबत सुम्मा वल्लैतुम मुदबिरीन, सब तुम भाग गए। ثم انزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين, फिर अल्लाह ने अपनी मदद अपने नबी और ईमानदारों पे उतारी, वो शिकस्त जो थी वो फतह में बदल दी अल्लाह की मदद से। और मुसलमानों को ये बात याद रख लेनी चाहिए, चाहे हमारा इनफरादी मामला हो चाहे खानदानी मामला हो, हत्ता के बच्चों के रिश्ते के मामले हो, ये अल्लाह के हाथ में है, अल्लाह की मदद के बगैर कुछ नहीं होता। हत्ता कि मैं तो यहां तक कहूंगा अगर हम लोगों ने यहां आके इस वक्त नमाज पढ़ी है तो ये भी अल्लाह की मदद थी तो पढ़ ली है, अगर अल्लाह की मदद ना होती तो कितने ही लोग जो कलमा पढ़ते हैं हमारे जैसा, जो हमारी किताब कुरान को कुरान हक मानते हैं, जो रसूलुल्लाह को अपना नबी मानते हैं, लेकिन उनके नसीब में ये नमाज नहीं है। तो ये अल्लाह की मदद के बगैर मुसलमानों का कोई मामला नहीं है, इसलिए वो चाहते हैं कि इनका ताल्लुक अल्लाह से न बने,
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह हुक्म दे रहे हैं कि कुल इन्हें कह दीजिए या अहलल किताब लिमा तसुद्दून अन सबीलिल्लाह, तुम इनको अल्लाह के रस्ते से क्यों रोकते हो। मन आमना, जो ईमान लाता है, तबगूनहा इवजा, तुम ये चाहते हो कि ये टेढ़े रस्ते पे चले। आज देख ले हमको टेढ़े रस्ते की तरफ, हमारा सारा मीडिया इसी रस्ते पे चला हुआ है। कहते हैं अपने आप को मुसलमान है, ये कहते हैं पाकिस्तान के नुमाइंदे हैं, लेकिन वल्ला बिल्ला सुम्मत अल्लाह, उनकी पूरी कोशिश ये है कि इन लोगों के दिलों से दीन निकल जाए और ये एक बुरे रस्ते पे चल रहे। हर खुबासत फैलाने में उनका हाथ है और ये सब उनके हकीकतन ये उनके परवरदा है, ये उनके नुमाइंदे हैं, ये मुसलमानों के नुमाइंदे नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि तुम क्यों ये चाहते हो कि टेढ़े रस्ते पे चले। वा अंतुम शुहदा, और तुम जानते हो कि इस्लाम ही सीधा रास्ता है, बाकी सारे टेढ़े रस्ते। वल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून, और अल्लाह गाफिल नहीं है जो कुछ तुम कर रहे हो। मेरे अजीज भाइयों, आज ये बात कही जाती है कि मुसलमान हर जगह पिट रहे हैं, उन पे जुल्म हो रहा है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन सच्ची बात यह है कि अगर हम अपना इनफिरादी और इज्तिमाई किरदार देखें तो हमने कौन सा इस्लाम के साथ अच्छा सलूक किया, हमारा ताल्लुक अल्लाह के साथ कितना, हम कौन सा उसके रस्ते पे चलते और कोई कुर्बानी देने के लिए तैयार है। हम तो अपनी जात की एक चीज की कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। तो मेरे अजीज भाई, ये बड़ी अहम बात है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें ये खबरदार कर दिया कि अहले किताब तुम्हें कभी भी तुम्हारे दीन पे चलने नहीं देंगे। इसलिए इंसान को अपना दुश्मन और दोस्त पहचानना चाहिए। हमारा दोस्त अल्लाह है और वो जो रास्ता हमें बताता है, अल्लाह सूरत बकरा तीसरे पारे में हम ये आयत पढ़ के आए हैं, अल्लाहु वलीयुल्लज़ीन आमनू, अल्लाह ईमानदारों का दोस्त है। तो ईमानदार कौन है? जो अल्लाह की मानता है। तो जो अल्लाह की माने ही ना, कहता रहे ईमानदार, ईमानदार नहीं है। तो अल्लाह ईमानदारों का दोस्त है। युखरिजुहुम मिनज़ुलुमाति इलन्नूर, वो लोगों को भटकती हुई इंसानियत को अंधेरों से निकाल के रोशनियों में हदायत फैलाता है। वल्लज़ीन कफरू औलियाउहुम ताबूत, जो काफर है वो दोस्त है ताबूत के। ताबूत अल्लाह के अलावा हर जो अल्लाह की मुखालफत में कमर बसता है, सरकश, उसे ताबूत कहते हैं। वल्लज़ीन कफरू औलियाउहुम ताबूत, ताबूत क्या करता है? युखरिजूनहुम मिनन्नूर इला ज़ुलुमात, उन लोगों को राह हदायत से उठा के अंधेरों में भटकाता है। और आज यही कुछ हमारे साथ हो रहा है। हमें ये बात समझनी चाहिए कि काफर हमारे दोस्त नहीं हो सकते। हम बार बार उनकी टांगों में जाके अपना सर रगड़ते हैं, जबकि रसूलुल्लाह की सुन्नत ये है कि वो अपना सर अपने रब के सामने रखते थे तो अल्लाह मदद करता। हमने अल्लाह को भी बाईपास कर दिया, अपने दीन को भी छोड़ दिया, हर बात में कुफार के कदमों में जाके सजदा रेज होते हैं और इस बात पे फख्र करते हैं कि हमारा सदर वजीर आजम अमरीका गया, उसने ये किया, उसने। जब भी कुफर की सामने अपने सर को रगड़ते हैं, उस वक्त मुसलमानों पे एक जिल्लत मुसल्लत कर दी जाती है। ये बज़ाहिर इसका ढंडोरा पीटा गया कि हमने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है, एक काफर ने हमारे साथ बैठ के बात की है, तो अल्लाह ने हम पे एक जिल्लत मुसल्लत कर दी। कश्मीर के मामले में हमें अजीमत का सामना। अल्लाह रब्बुल इज्जत इन बातों को समझने की तौफीक अता फरमाए।
हमें अपने दीन के साथ तमस्सुक की तौफीक दे। अगली आयत में इससे भी एक बड़ी अहम बात बताई गई है, अल्लाह ने जिंदगी और तौफीक दी, तो इंशाअल्लाह आपके सामने अर्ज करूँगा। अकूलु कौली हाज़ा वस्तग़फ़िरु।